अस्सलाम वालेकुम, नाज़रीन किचन में आप सभी को स्वागत करती हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन। तो यहाँ पे मैं 1 केजी चिकन ले ली हूँ और मैं इसको पानी से अच्छी तरह से वॉश कर लिए हैं और हम जा रहे हैं इसको बनाने। तो बने रहे हमारे वीडियो में। तो यहाँ पे हम कढ़ाई को रख दिए हैं, गर्म हो गया है मेरा कढ़ाई और मैं इसमें डालूँगी अपने हिसाब से तेल। तो देखिए हम 1 केजी के लिए हम यहाँ बड़े चम्मच से 2 चम्मच तेल ले लिए हैं। तब तक हम काट लिए हैं प्याज इस साइज का और 5 ठो प्याज काट लिए। तो देखिए हमारा यहाँ प्याज भी कट हो चुका है। यहाँ पे हम ले लिए हैं गरम मसाला। तो यहाँ पे ले लिए हैं दालचीनी और इनमें जीरा भी है और इसमें लौंग है। हमारे पास इतने मसाला था। और यहाँ बड़ी इलायची ले लिए हैं, 1 बड़ी इलायची ले लिए हैं। हम इसको, मेरा तेल गर्म हो चुका है तो मैं इसमें डालूँगी पहले। तो देखिए हम यहाँ पे गरम मसाला जो रखे थे उसको हम डाल दिए हैं। अब इसके बाद हम डालेंगे इसमें प्याज डालेंगे। तो देखिए हमारा प्याज यहाँ भुजा रहा है। तो हम प्याज को कब तक भूजेंगे, जब तक हमारा प्याज गोल्ड कलर का नहीं हो जाएगा तब तक हम इसे अच्छी तरह से भूजेंगे। इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि प्याज जल्दी गल जाएगा। तो यहाँ पे हम इतना हल्का नमक डालेंगे प्याज गलने के लिए। हमारे वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। अगर हमारे वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा तो आप एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो प्याज देखिए गोल्डन कलर का हो गया है। अब हम इसमें गोश्त डालेंगे। इसको हम अच्छी तरह से चलाएंगे और चलाकर हम इसको 5 मिनट के लिए ढक्कन लगा देंगे। हम यहाँ पे ढक्कन लगा दिए 5 मिनट के लिए। अब हम यहाँ पे मसाला को तैयार करेंगे। तो यहाँ मर्चा, लाल मर्चा और लहसुन बना पीस लिए हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे धनिया वगैरह। तो देखिए हम 1 चम्मच यहाँ पे हल्दी पाउडर ऐड कर रहे हैं इसमें और 1.5 चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर और 1 चम्मच हम ऐड कर रहे हैं इसमें जीरा पाउडर। तो देखिए हम 5 मिनट हो गया और हम 5 मिनट के बाद हम ढक्कन को खोलेंगे और देखेंगे कि गोश्त मतलब कैसा इसमें कलर आया है। तो देखिए यहाँ पे अभी हम और इसको भूजेंगे कम से कम 10-15 मिनट हम इसको अच्छी तरह से भूजेंगे ताकि इसमें जो है ना, जो गोश्त का मतलब महक वहक रहता है तो वो निकल जाता है अच्छी से। इसमें का जितना पानी है ये सब जल जाएगा। उसके बाद हम मसाला डालेंगे क्योंकि इसमें जो भी गोश्त का महक वहक रहता है ना वो जल जाएगा। तो इसमें हम डाल देंगे 3-4 खड़ा मिर्चा डाल देंगे, लाल मिर्चा। तो अभी हम इसमें ऐड करेंगे। तो देखिए हम यहाँ इतना मिर्चा डाल देंगे, ज़्यादा मिर्चा नहीं डालेंगे क्योंकि हम पहले से पीस रखे हैं, तीता हो जाएगा ज़्यादा। हम स्वाद के लिए मिर्चा डाल रहे हैं, अच्छा लगता है। तो देखिए हम मिर्च तोड़ के डाल दिए हैं और हम फिर इसको ढक्कन लगाएंगे। कम से कम हम भूजेंगे इसको 15-16 मिनट भूजेंगे। अच्छी तरह से भुजा जाएगा, ये पानी जल जाएगा। उसके बाद हम मसाला डालेंगे। गोश्त भुजा जाता है प्याज में ना तो बहुत अच्छा लगता है, इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अगर नहीं भुजाते हैं तो अच्छा नहीं लगता है। तो हम यहाँ पे गोश्त को अच्छी तरह से भूज लिए हैं। देखिए अब गोश्त हमारा मसाला डालने के लिए एकदम रेडी हो गया है। तो मैं इसमें मसाला डाल दी हूँ। जितना मसाला लिए थे सारे मसाला हम एक जगह इकट्ठा करके हम मिक्स कर लिए थे। तो हमने इसमें डाल दिए, मसाला सब डाल दिए हैं। हम इसको अच्छी तरह से चलाएंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें अपने स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे। तो यहाँ पे हम नमक भी डाल चुके हैं। अब हम इसको अच्छे से चलाएंगे ताकि मेरा गोश्त जो है ना, जो मसाला हमने डाला तो गोश्त में मतलब अच्छी तरह से मिल जाए। तो हम अच्छी तरह से इसको चलाकर हम थोड़ा सा इसमें हल्का सा पानी डालेंगे, एकदम हल्का पानी डालेंगे, ज़्यादा हम पानी नहीं डालेंगे। एकदम जो मसाला था ना उसको हम मतलब खंगाड़ उगाड़ कर और इसमें हम डालेंगे और उसके बाद हम इसको अच्छी तरह से चलाकर और हम ढक देंगे
कम से कम हम मीडियम आंच पे, यानी मीडियम गैस को मीडियम हम कर देंगे, ना हाई ज़्यादा और ना ही स्लो पे, हम मीडियम में रखेंगे। और हम कम से कम इसको 15 से 16 मिनट तक ऐसे हम पकाएंगे ढक कर, ताकि हमारा मसाला भुजा जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मसाला भी भुजा गया है, देखिए कितना अच्छा मतलब टेस्टी आया है, मसाला भुजा गया है। अब हम इसको क्या करेंगे और भूजेंगे हम खोल कर, मतलब थोड़ा बहुत चलाएंगे, ऊपर नीचे करेंगे, ताकि जो है ना अगर थोड़ा बहुत बच गया होगा तो अच्छा तरह से भुजा जाएगा। तो देखिए यहाँ पे फाइनली भुजा गया है अच्छा से। तो हम यहाँ पे पानी लगा दिए। अगर आपके पास मतलब ज़्यादा सामान भी नहीं है ना, तो आप गोश्त बना सकते हैं ऐसे। ऐसा नहीं होता है कि घर में सारे सामान सारे मसाला इकट्ठा मतलब रहना ज़रूरी होता है। अगर किसी के घर में नहीं भी रहता है, हम लोग घर में जो भी है, मेरे घर में उसी से मैं बनाती हूँ। ऐसा नहीं है कि मेरे घर में ज़्यादा है तो मैं ज़्यादा से बनाती हूँ, मेरे घर में बस जो भी है मैं उसी से बनाती हूँ। तो हमारे घर में मतलब जो बर्तन है या जो मतलब मसाला वगैरह रहता है जो खाने में आता है, उसी से हम बनाते हैं। तो हमारा मतलब आज का ये वीडियो कैसा लगा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और गोश्त हम बनाएं, अगर इस तरह आप एक बार बनाएंगे ना, बहुत स्वादिष्ट, बहुत टेस्टी लगता है, खाने में बहुत अच्छा लगता है। एक बार इस तरह आप ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको अच्छा लगा हमारा वीडियो तो एक प्यारा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा गोश्त कैसा बना है। और जो लोग मेरे चैनल पे न्यू है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और मेरे वीडियो को लाइक कमेंट अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ हम किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।